तो गुड मॉर्निंग सभी मेरे भाइयों को। तो भाई आज दिन की शुरुआत हो चुकी है अपनी व्लॉग के साथ। तो चल रहे हैं कंपनी। भाई 2 दिन से व्लॉग नहीं आ रहा था, थोड़ी तबीयत डाउन से हो गई थी भाई, फीवर और भाई कोल्ड हो रहा था। ठीक है, चलते हैं कंपनी। फिर देखते हैं काम का भी यार बहुत ही ज़्यादा काम आया पड़ा इस टाइम कंपनी में। ठीक है भाई, कोहरे में आराम से चलाओ भाई गाड़ी। ठीक है, चलो चलते हैं भाई। अपना बैग तैयार हो चुका है, लंच बॉक्स। ये हमारे दोस्त ने, हमारे यार जिगरी भाई सैर भाई लाए हैं अपना गिफ्ट। चलो चलते हैं कंपनी। लो जी, धन्नो अपनी खड़ी है भाई। ये लो भाई, धन्नो अपनी रेडी है। चलते हैं कंपनी। ठीक है जी। तो भाई पेंट बुत की हालत देख लो। जो कल हमने गाड़ी मारी थी, अब इसमें लगेगी हवा। ठीक है भाई, तो हवा का आपको दिखा देते हैं। हमने सबसे पहले करा है ब्लोअर ऑन, फिर मारते हैं इसमें हवा। ठीक है जी। दिन की शुरुआत हो चुकी है हमारे क्वार्टर पैनल के साथ। भाई ये प्राइमर की सैंडिंग हो रही है, जिसे बोलते हैं नॉन सैंडिंग प्राइमर। चलो भाई चलो। भाई शामिल भाई कर रहे हैं डेंटिंग। मशीन की पावर देख सकते हो, फुल्ली लोडेड। शामिल भाई क्या क्या इसका बोनट ही है क्या? तो भाई बोनट अपना इसका रिपेयर है। इनकी शुरुआत की पहली गाड़ी लग चुकी है क्रेटा, जिसका कलर है SAW। इसका भाई लेफ्ट साइड का कॉर्नर है बम्पर का, और वो देख लो भाई ये डिग्गी हो रही है इसकी। ठीक है, बाकी दिखाएंगे आपको क्लियर पे। हमारे शब्बीर भाई लगे हुए हैं पट्टी काटने में भाई, सैंडिंग कर रहे हैं। शब्बीर कितनी देर में कर देगा ये? कितनी देर में हो जाएगा ये भाई? ये आधे घंटे में हो जाएगा। बंदा मेहनत बहुत करता है भाई। एक भाई लगे हुए हमारे फेंडर की पट्टी काटने में। वो भाई तुम्हें और कुछ नहीं मिला भाई? हैं टाइम पास कर रहा? देख लो क्या नहीं है, काम नहीं है भाई। ये तो यूँ कह रहे भाई काम नहीं है। देख लो भाई, एक बंदा मेहनत कर रहा है, एक बंदा देखिए कैसे बैठ के। तो क्या भाई क्या करना चाह रहे हैं भाई? अरे तफरी टाइम। ये हमारे अज्जू भाई घोड़े वाले आए बाबा। फाइनल लिया गाड़ी का सामान नहीं भाई। फाइनल नहीं है तो अज्जू भाई इसमें कितना काम रह गया यार? गाड़ी का भाई एक सामान नहीं है, इसके कोल्ड टॉप का पीस रह रहा है, एक छोटा वाला। अच्छा अच्छा, इस वजह से गाड़ी अभी रुकी हुई है। मोती नगर से लेने गए थे। तो भाई मोती नगर से सामान आ रहा है, ऐसा कोल्ड टॉप का कोई रह गया पीस? ये वाला पीस जो यहाँ पे लगेगा वो पीस रह गया, बाकी तो लगभग हो ही गया। तो भाई देख लो भाई काम चल ही रहा है, बाकी तो सब लगे पड़े हैं कामों में। ठीक है जी, ऐसे ही शामिल भाई हमारे मार रहे हैं वेल्डिंग। इसका क्या बोलते हैं भाई? मिग वेल्डिंग। ये चलिए मिग वेल्डिंग। टार्जन तैयार होने के लिए बस कुछ दिन और। पैनल तो आ चुके हैं भाई लोग इसके। भाई सिखा रहे हैं पेंट मारना शब्बीर को। भाई वैसे तो पेंट मार लेता है, लेकिन थोड़ा हाथ साफ कर रहा है आज। तो कामिल उस्ताद जी सिखा रहे हैं भाई ने वाटर बेस पेंट मारना। ठीक है जी, हर चीज़ का अपना ही एक तरीका है, सलीका है करने का। जिसमें कि देखिए सीनियर उस्ताद जी कैसे खड़े हैं हमारे। अरे ये स्माइल ही तो मार रही है लोगों को।
अबे हवा खोल मेरे भाई। अच्छा, तो देख सकते हैं इन्होंने पहले हाथ में ही बना दिया है दाना, क्योंकि इनका नाम है नाना है। तो भाई वाटर बेस जितनी पतला मतलब तुम दाना बनाओगे उतनी जल्दी भाई कवरिंग भी होगी और जल्दी सूखेगा भी। सही बात है। और अगर आप कम हवा में मारोगे तो वो अलग ही जाला टाइप दिखेगा, लेकिन वो मज़ा नहीं आएगा, पेंट की क्वालिटी खिल के नहीं आएगी। तो इस टाइम देख लो भाई दोनों उस्ताद चेले लगे पड़े हैं, बाकी देखते हैं आगे क्या होता है। भाई हमें भी जो पेंट मारना सिखाया है ना वो कामिल भाई ने सिखाया, ठीक है। कहीं इस कन्फ्यूज़न में रहोगे यार कि मुझे भी आता था, पहले सोलमेंट ही पेंट मारता था जी मैं, अब कामिल भाई ने मारना सिखाया भाई, तो अल्लाह के शुक्र से बढ़िया पेंट लग रहा है। ये पहले दिक्कत होती है वाटर बेस में सुखाने में, बाकी तो सारी चीज़ें देखो ठीक है जी। देख लो 3 डेंटर एक ही गाड़ी में है, जिसमें अज्जू भाई हमारे सीनियर डेंटर, शामिल भाई हमारे और अल्फैज़ भाई। तो इसका पीस आ चुका है क्या अज्जू भाई? चलो माशाल्लाह से देखो भाई गाड़ी की पूरी भाई तीनों भाई मेहनत से लगे पड़े हैं इस गाड़ी में। और देख लो ये कलाकारी हर किसी के बस की बात नहीं, सिर्फ ये खोड़े वाले अज्जू भाई के हाथ में है। ये नापना, ये हर चीज़ का हुनर है। ये हमारे अल्फैज़ भाई खड़े हैं, इन्हें संभाल लिया कमान को। अब देख लो भाई गन भाई है उस्ताद जी के हाथ में। तो देख लो भाई शेर आखिर भाई साहब जंगल में आ ही गया, तो बकरी कहाँ तक खैर माने। तो देख लो भाई सीनियर उस्ताद जी लगे मिग वेल्डिंग मारने, ठीक है जी। रात हो चुकी है लेकिन इन्हें नहीं दिख रहा भाई, बस काम काम काम। तो ऐसे हुनरबाज डेंटर को कौन छोड़ना चाहेगा। ये शामिल भाई भी वही लगे पड़े हैं इसमें, ठीक है जी। और अल्फैज़ वहाँ से भाई फेंडर फिट कर रहा है। तो जी क्या रहा अब इसमें जो है, अब कितना काम रह गया इसका जी? बोनट और लाइट लगा के देखेंगे, चलो जी लाइटिंग सही आएगी तो फिर पक्की कर देंगे फाइनल। अभी गाड़ी कच्ची करी है, अभी गाड़ी इन्होंने कच्ची करी है, अब इसमें बोनट और वो रह गई है लाइट लगाना, फिर दिखाते हैं आपको। भाई सारे लड़के हो चुके हैं घर जाने के लिए तैयार। तो चलो भाई सोनू क्या मतलब स्टाइल बन करके दिखागा भाई। चले भाई अज्जू भाई, चलो भाई अपना टिफ़िन उठाते हैं। भाई शामिल बैग उठा लियो अपना, शोमिल। तो मिलते हैं अब कल नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए बाय बाय, गुड बाय।